भाई, आप लोग जेल तोड़ के घर में घुस रहे हो। हाँ, क्या दिक्कत है बताइए? भोजन चाहिए तो धरना प्रदर्शन शुरू है। हाँ, बाबा के ही घर में धरना प्रदर्शन। लीजिए, सब लोग खाइए, चलिए सब लोग खाइए पीजिए, और यहाँ से एक दो रफू चक्का जाइए। तुम लोगों से दोस्ती करना ठीक नहीं है। खाओ पियो।